भाइयों ये लड़ाई आपकी हमने आपको बहुत बार ये कहा है कि हमारा काम लड़ाई लड़ना है इसको जीतना आपका काम है आप सब यहाँ तक भी हमारी ऑडियो वीडियो जाती है जो जो भी हमारी बात को सुनता है मैं सभी से निवेदन करता हूँ कि अभी इसी समय सब भाई मोर्चे पे पहुँचे ताके मोर्चे को बचाया जा सके किसान भाइयों राम राम सत जी का, का खालसा वाहिगुरु जी की आप सबको इस समय लाइव होकर जो हम मैसेज देना चाह रहे है तो आज इस मैसेज देने का जो मकसद है जो कारण है वो ये है कि आपको पता चल गया होगा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के, के मुताबिक पंजाब सरकार भी उन्हीं के नक्शे कदमों पर चलते हुए आज यहाँ पे मोर्चे के ऊपर हमला करने की तैयारी में है दुख की बात यह है भाइयों कि जब हमने ये अनशन शुरू किया है तो हमारा ये मानना था कि जो गांधीवादी तरीका है पीसफुली तरीके से जो सत्याग्रह करने का तरीका है जिसपे अंग्रेज सरकार भी मानती रही है सत्याग्रह के करने वाले लोगों की बात को सुनती रही है लेकिन ये सरकार हमारी बात सुनने की बजाय हमारे आंदोलन को ही कुचलने के ऊपर तुली हुई है तो आज जो सूचना मिल रही है पता चल रहा है बहुत भारी संख्या में फोर्सेज बल लेकर पंजाब सरकार और केंद्र सरकार के इशारों पर सब मिलकर इस आंदोलन को के ऊपर हमला करने की तैयारी कर कर आ रहे हैं। मैं आप सबसे निवेदन करता हूं कि भाइयों ये लड़ाई आपकी हमने आपको बहुत बार ये कहा है कि हमारा काम लड़ाई लड़ना है इसको जीतना आपका काम है आप सब यहाँ तक भी हमारी ऑडियो वीडियो जाती है जो जो भी हमारी बात को सुनता है मैं सभी से निवेदन करता हूँ कि अभी इसी समय सब भाई मोर्चे पे पहुंचे ताकि मोर्चे को बचाया जा सके बहुत बहुत धन्यवाद वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह